What's up, guys? Assalamu alaikum to everyone. Sam from Sam's Tires and Wheels with another video, and this time we have a 2012 Audi A7, and let me show you what we are doing on the car. I don't want to waste your time just to talking. Let me go ahead and show you what we are doing on the car. So let's go check it out. जी तो भाई लोग 2012 की Audi A7 आज हमारे पास आई है। 20 इंच के वर्डे व्हील लेने कस्टमर ने स्पेशल ऑर्डर किए थे। हमने ऑलमोस्ट टू वीक पहले ये व्हील ऑर्डर किए थे और 2 से 3 दिन पहले इसकी डिलीवरी आई थी। कस्टमर को फ़ोन कर दिया था कि भाई उसके व्हील आ चुके हैं, वो किसी भी टाइम आके व्हील और टायर इंस्टॉल करवा सकता है। तो कस्टमर ने बोला था कि मैं कुछ दिनों में आऊँगा। फाइनली आज वो आ गया और मैं आपको दिखाता हूँ कि कार को जैकअप कर लिया हुआ है और हम उसके व्हील्स इंस्टॉल कर रहे हैं। अब व्हील्स कौन से हैं वो मैं दिखा देता हूँ आपको। 20 इंच के वर्डे ब्रांड के एक्सिस मॉडल है, वर्डे एक्सिस V99, और जो व्हील्स का साइज़ है वो है 20 बाय 10.5 ऑल अराउंड। सो ये आप कार का फ्रंट देख सकते हैं। मुझे लगता है कि कस्टमर ने जो फ्रंट ग्रिल है वो रिप्लेस की हुई है, अपग्रेड की हुई है, और ये उसने कार्बन फाइबर टाइप की जो है ना वो फ्रंट लिप भी इंस्टॉल की हुई है। कार का माशाल्लाह फ्रंट काफ़ी खूबसूरत है, काफ़ी इम्प्रेसिव है। कस्टमर ने ब्रेक कैलिपर्स को येलो पेंट किया हुआ है और ये व्हील्स हैं, मैंने आपको ऑलरेडी दिखा दिए हैं। और ये हम उस पर टायर इंस्टॉल कर रहे हैं 265 35 20 का एटलस ब्रांड। नॉट टू गुड, नॉट टू बैड, जस्ट लाइक एवरेज टाइप टायर। उसके बाद चलते हैं और Arturo installing the tires on the wheels. So let me go ahead and show you how he gonna put the tires on the wheels. जी तो ये आपको प्रोसेस दिखाने लगे हैं कि कैसे हम टायर को व्हील्स पे इंस्टॉल करेंगे। इस तरफ माउंटिंग हो रही है और इस तरफ सदाकत भाई जो है ना वो बैलेंसिंग कर रहे हैं। Okay, here you go. हाँ जी, टायर नहीं सही, कोई नहीं, करो बैलेंस, अल्लाह खैर करे। गाइस तो ये टायर भी माउंट हो गया है। अब इसकी बैलेंसिंग को चेक करते हैं। I am back after break. The tires are already mounted. 2 of the wheels on the right side are almost done. We are almost done on the car. Let me go ahead and show you the engine bay, and you can see right here. So that car is 2012 Audi A7. तो ये जनाब V6 TFSI इंजन में आती है। 3 लीटर इसका इंजन है with supercharged. Even you can see that badge right here. Almost 310 हॉर्स पावर जनरेट करती है। दूसरी साइड को हम ड्रॉप कर रहे हैं अभी। वो साइड डन है, ये साइड भी डन है। अभी इनको भी, इस साइड को भी जो है ना जैक ड्रॉप करेंगे। हाँ, टायर शैन लगानी है ना अभी। टायर ड्रेसिंग लगाएंगे, उसके बाद हैंड टॉर्क करेंगे, व्हील्स को साफ़ करेंगे। कस्टमर ने पैसे दिए हैं तो क्लीन एंड क्लियर करके उसको जो है ना वापस करेंगे कार। जी तो गाइस ये आप इंजन में देख सकते हैं इसका, और KX का इनटेक लगा हुआ है, और मुझे नहीं लगता कि इसमें कोई ज़्यादा मॉडिफिकेशंस हैं। जी तो ये कार की फाइनल लुक है 20 इंच के वर्डे व्हील्स के साथ। डार्क कलर की कार थी, डार्क ग्रे, और उस पर मैट ब्लैक व्हील इंस्टॉल किए हैं। तो आप ये देख सकते हैं कि माशाल्लाह कितनी खूबसूरत लग रही है।
माशाल्लाह माशाल्लाह। जी, तो मैंने आपको इंस्टॉलेशन प्रोसेस दिखाया है, व्हील्स दिखाए, कार दिखाई, और अब ये आप देख सकते हैं कि फ़ाइनल प्रोडक्ट जो है ना वो हमारे सामने आ चुकी है। 2012 Audi A7 V6 3 लीटर विथ सुपरचार्ज्ड। माशाल्लाह देख सकते हैं कि कितनी खूबसूरत लग रही है इन व्हील्स के साथ। क्या बात है, क्या बात है जनाब। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे, व्हील्स के कोई क्वेश्चन हो आपको, टायर्स के रिलेटेड कोई क्वेश्चन हो, प्लीज़ आस्क मी एंड आई विल ट्राई माई बेस्ट टू आंसर ऑल ऑफ योर क्वेश्चंस। थैंक यू, बाय।